بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم. آج ہم اونٹ کے شامی کباب بنا رہے ہیں. یہ بہت لذیذ اور ٹیسٹی ہوتے ہیں. یہ اونٹ کا قیمہ ہم نے جو ہے نا 1 کلو لیا ہے. تو یہ جو ہے نا ہم اس میں جو ہے نا جس کوانٹٹی کے حساب سے ہم چیزیں ڈالیں گے اس کو آپ نے نوٹ کر لینا ہے. تو زندگی میں کبھی آپ کو ایسا ہوا کہ آپ کو اونٹ کا گوشت کا طریقہ پتہ نہ ہو کہ آپ کو کباب کیسے بنانے ہیں، تو یہ اس طرح کباب بنانے، کباب کیا بنانے، اتنا ٹیسٹی اس کا، اتنا اس کا ٹیسٹی گوشت ہوتا ہے. گوشت کیا، قیمہ کیا، اس کے کباب بہت لذیذ اور مزے کے بنتے ہیں. آپ دو تین چیزیں ہی ڈالیں تو اس کا ٹیسٹ قیمے کا ٹیسٹ ہے. یہ میں سچ بتا رہی ہوں آپ کو کہ اونٹ کے گوشت میں ہی اتنا ٹیسٹ ہے، اتنی لذت ہے کہ آپ کو اتنے زیادہ مسالے ڈالنے کی ضرورت ہی نہیں پڑتی. تو ٹھیک ہے، ہم اس کی تعریف کیا کریں اونٹ کے گوشت کی. یہ تو زیادہ تر جو ہے وہ لوگ کہتے ہیں کہ اونٹ کا گوشت کھانے سے آپ کو کوئی بھی نقصان نہیں ہوتا. آپ کوئی بھی گوشت کھاتے ہیں اس میں کولیسٹرول ہوتا ہے، اس میں کسی قسم کی، آپ کو ڈاکٹرز منع کرتے ہیں، لیکن واحد یہ گوشت ہے جس کے نقصان نہیں ہے. ٹھیک ہے، یہ اونٹ کا گوشت ہم نے لیا ہے، قیمہ لیا ہے 1 کلو. تو یہ ہے کہ ہم نے 200 گرام چنے کی دال لی ہے. چنے کی دال ابھی میں نے نہیں دھوئی، جیسے ہی ہم اس کو دھوئیں گے ہم اس کو اسی وقت یوز کریں گے. بھگو کر میں نے نہیں رکھی ہوئی. اس کی وجہ بھی میں آپ کو بتا دوں، کیونکہ وجہ بتائے بغیر جو ہے وہ جو اسی طرح یوز کرتے ہیں کہ ہاں یہ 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 ڈالا ہے، اس طرح بولتے ہیں نا اکثر لوگ. آپ نے یوٹیوب پر دیکھا ہوگا کہ سکھانے والے اس طرح سکھاتے ہیں کہ اس کی ریزنس جو پیچھے ریزن ہوتی ہے وہ نہیں بتاتے. تو اس کی ریزن یہ کہ ہم اس کو اگر بھگو کے رکھیں گے تو پھر ہم جب اس کا ڈرائی کریں گے پانی، تو یہ ڈرائی ہونے کے بجائے یہ دال جو ہے وہ ڈرائی نہیں کرے گی. تو یہ ہم اسی وقت دھو کر یوز کریں گے تو یہ دال نے اس کی بائنڈنگ جو ہے نا اچھی کر دیں گے. جیسے کباب ہم تلتے ہیں، فرائی کرتے ہیں، وہ ٹوٹ جاتا ہے، وہ ٹوٹے گا نہیں، کیونکہ اگر ہم بھگو کے رکھیں گے تو وہ ٹوٹ جائے گا. تو یہ ڈرائی ہے، اس کو ہم دھوئیں گے 10-15 منٹ اس کو پکنے کے لیے رکھیں گے. اس کے بعد دھو کر دال ایڈ کر دیں گے. پھر 15-20 منٹ میں دال گل جائے گی. پھر دال جو ہے نا ابھی زیادہ بالکل بھی گلی ہوئی بھی نہیں ہوگی. ہم اس کو اتار لیں گے، پانی ڈرائی کریں گے، اس کو چوپر میں چلا کے تو کباب بنا لیں گے. بہت ایزی طریقہ میں آپ کو بتا رہی ہوں. تو ٹھیک ہے، 1 کلو قیمہ اونٹ کا، 200 گرام چنے کی دال، 2 ٹیبل اسپون ہم نے لال مرچیں لی ہیں، 5 جو ہے ہم نے بڑی الائچی لی ہے، اور 1 ٹی اسپون میں نے کالی مرچ لی ہے، 1 ٹیبل اسپون میں نے زیرا، اور 1 ٹیبل اسپون میں نے سوکھا دھنیا لیا، اور 1 ٹی اسپون ہی میں نے یہ جو ہے گرم مسالہ لیا ہے، اور 1.5 ٹی اسپون میں نے نمک لیا ہے. ٹھیک ہے، یہ تمام چیزیں جو ہے نا اسی وقت جائیں گی، نمک کے علاوہ. مطلب یہ دال ہم تھوڑی دیر کے بعد ڈالیں گے اور نمک جو ہے نا ہم اینڈ میں ڈالیں گے. اور وہ جو ہری مرچیں آپ دیکھ رہے ہیں اس کی ہم ڈنڈیاں اتار کے اس کو چوپر میں چلا کے پیس کے ہم پھر اس کوانٹٹی کے حساب سے آپ کو بتائیں گے کہ ہمیں کتنا ٹیسٹ چاہیے ہری مرچوں کا، کہ ہمیں جو ہے نا وہ کراراپن بھی لگے اور زیادہ تیز بھی نہ لگے اور زیادہ کم بھی نہ لگے. تو ہم دیکھیں گے 2 ٹیبل اسپون، 3 ٹیبل اسپون یا 4 ٹیبل اسپون ہمیں کتنی چاہیے، کتنی کوانٹٹی کی چاہیے ہم، کیونکہ جب لاسٹ میں کباب بنانے لگیں گے ہم تھوڑا سا چکھ لیں گے کہ ہمیں کیا چیز کی کمی لگ رہی ہے، مرچیں تیز صحیح لگ رہی ہیں یا بری لگ رہی ہیں، جو بھی. تو ہم اس حساب سے مرچیں ایڈ کریں گے. یہ میں مرچیں اس وقت پیسوں گی، پھر آپ کو بتاتی ہوں کتنی میں نے مرچیں اس میں ہری مرچیں ڈال کر مکس کر کے کباب بنائے. ٹھیک ہے، یہ اب انشاءاللہ بسم اللہ الرحمن کر کے شروع کرتے ہیں، تو پھر آپ کو بتاتے ہیں. شروع کرتے ہیں، بسم اللہ الرحمن الرحیم. پانی ڈالتے ہیں، پہلے تو میں تھوڑا سا ڈالوں گی کیونکہ مشین کا قیمہ ہے. تو آپ کو پتہ ہے قیمہ مشین کا جب ہوتا ہے تو وہ زیادہ باریک ہوتا ہے، تو اس میں زیادہ ٹائم نہیں لگے گا گلنے کے لیے. ٹھیک ہے، بسم اللہ الرحمن الرحیم. قیمہ ہم نے ڈال دیا ہے پانی میں، ابھی میں پانی تھوڑا سا اور بھی ایڈ کروں گی آپ کو. میں بتاتی ہوں سارے سامان ڈال کر اس میں، مسالے، گرم مسالے، یہ دیکھیں یہ ڈال دیا، جو جو لکھا ہے آپ کو وہ ڈال دیا، زیرا سوکھا دھنیا، مرچیں، نمک ہم اینڈ میں ڈالیں گے. اور 10 منٹ جب یہ پکنے کے لیے، 15-20 منٹ اس کو پکنے کا ٹائم ہو جائے گا قیمے کو، پھر ہم چنے کی دال دھو کر اس میں ایڈ کر دیں گے، پھر وہ 15-20 منٹ پکے گی. ٹھیک ہے، اب ہم اس میں تھوڑا سا اور پانی ایڈ کر دیں گے. بس تقریباً ہم نے 1.5 گلاس تقریباً ہم نے پانی لیا ہے. جیسے یہ تھوڑا سا اس طرح ہو جائے تو آپ نے اس کو چھوڑ کر ڈھکن بند کر کے پکنے کے لیے رکھ دینا ہے. پھر میں آپ کو 20 منٹ کے بعد بتاتی ہوں. 15 منٹ ہو گئے ہیں، اس میں ڈال دیں، چیک کرتے ہیں. ہاں اتنا ہو گیا ہے کہ ہم اب اس میں دال ایڈ کر کے اس کو بھی 15-20 منٹ ہم پکائیں گے. یہ دیکھیں دال ابھی تک کچی ہوئی ہے، اب میں دھونے لگی ہوں. تو دھو کر میں اس کو ابھی آپ کے سامنے ہی ڈال دوں گی، آپ کو پتہ چل جائے گا کہ دیکھیں کتنا اس کو ہم نے رکھنا ہے. بھگوئی ہی نہیں تھی میں نے دال، دو تین پانی میں نے دھو لی. یہ دیکھیے دال ڈال، اصل چیز یہ ہے بائنڈنگ کی، یہ نہیں کہ آپ نے بھگو کے رکھی ہوئی ہے پھر یہ وہ. اب یہ جتنی گلے گی نا
जैसे थोड़ी बहुत रह गई इसकी कसर, तो हम इसको क्या करेंगे, जब इसको चॉपर में चलाएंगे तो इसकी अच्छी खासी बर्निंग आएगी और हमें कबाब बनाने में प्रॉब्लम नहीं होगी, क्योंकि जब हम फ्राई करेंगे तो वो टूटेगा नहीं इंशाल्लाह। ठीक, अब हम इसको ढक के रख देते हैं कम से कम 15-20 मिनट के लिए या 25 मिनट के लिए, इसके अंदर अंदर से इंशाल्लाह ये गल जाएगा। और अगर कीमे ने पानी जो है वो कम रखा हुआ थोड़ा बहुत होगा, हम उसको तेज़ फ्लेम करके उसको जो है ना वो पानी जो है वो ड्राई करेंगे, फिर उसके बाद हम चॉपर में चलाएंगे, फिर उसके बाद हम आपको बताते हैं चॉपर में चलाने से पहले पहले बताएंगे कि कितना ड्राई करना है, उस पर चॉपर के बाद बताएंगे कि चॉपर में पीसने के बाद कितना मतलब हमने रखना है, फिर उसमें मिर्चें जब मैं ऐड करूँगी ग्रीन मिर्चें और नमक, फिर वो भी बताऊँगी। तो अभी मैंने फ्लेम जो है वो थोड़ा स्लो किया हुआ है दरमियाना, तो जब हम इसमें देखेंगे पानी कितना, फिर हम तेज़ फ्लेम पर इसका पानी ड्राई कर लेंगे। ठीक है, ये मैं ढक कर रख रही हूँ 15-20 मिनट के लिए। ठीक है, हमने तकरीबन इनको दाल को 20-25 मिनट पकाया, थोड़ा सा इसमें पानी जो है ना रह गया, इसको भी ड्राई कर देते हैं। इससे पहले कि ये ड्राई करें, इसमें थोड़ा हम थोड़ा क्या मतलब जो हमने नमक छोड़ दिया था ना कि लास्ट में डालेंगे, नमक डाल के इसको तेज़ फ्लेम में इसका पानी ड्राई करते हैं। ठीक है, ये और 5-6 मिनट में इसका पानी जो है ना वो खुश्क करके हम इसको, ये देखिए मशीन में हम पीसेंगे, पीसले तासरी है ना, ये मशीन में पीसने के बाद ना फिर हम उसको मशीन से तो पीसेंगे ना, तो दस देंगे मशीन से पा के दस देंगे। हैं तकरीबन 2-3 मिनट हमने इसको पानी को बिल्कुल ड्राई कर दिया, ये देखें नज़र नहीं नज़र आ रहा ना। अब हम इसको थोड़ा सा ना ठंडा करके चूल्हा बंद करते हैं, ठंडा करते हैं, फिर इसको चॉपर में डालते हैं, चॉपर में डाल के मैं बताती हूँ फिर आपको पीसने के बाद। ये मैं मशीन में ना चॉपर में चलाने लगी हूँ, लेकिन मैं ना थोड़ी काली मिर्चें बड़ी इलायची जो है ना वो निकाल लूँ हाथों से जो जो नज़र आ रही है। ठीक है, तो निकाल के फिर इसको मशीन में चलाते हैं। किनिया रह गई हैं चलो, अगर वो वेस्ट पीस जाती है तो की मसला नहीं, फिर वो छिलका है ना अजीब जो लगता है, फिर छिलका जो टेस्ट आना सी आ गया ना पहले इतने निके भी है। अच्छा, ये मैंने तकरीबन सारी निकाल ली है, एक ही किनिया सन 5 सन 10 लग रही है। नहीं नहीं, वो तोड़ के पाई सन ना। अच्छा, फिर हो गई अच्छा, इसमें हम डाल के ना तो इसको पीसेंगे। ये देखिए मैंने मशीन में इसको सारा को ऐड कर दिया, इसमें डाल दिया, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अब हम इसको चलाते हैं मशीन को, फाड़ के रखिए ना। बिस्मिल्लाह, ये तमाम पीस के मैंने बड़े बॉल में डाल दिए। ये तकरीबन 4 टेबलस्पून पिसी हुई हरी मिर्चें हैं। ठीक है, क्योंकि हमारे घर में ये एक दो फर्द ऐसे हैं जो तेज़ मिर्चें खाते हैं, उनके लिए बना रही हूँ मैं। अच्छा, ये जो हाँ सही है। अच्छा, तो ये 4 टेबलस्पून मिर्चें, अगर फिर भी कम लगेंगी इसको मैं चखाऊँगी, जो तेज़ मिर्चें खाती है पास ही खड़ी है इसको चखाऊंगी, अगर तेज़ नहीं लगी तो फिर 1-2 टेबलस्पून में फिर पीस के इसमें ऐड करूंगी। नमक जो मैंने डाला था वो तकरीबन ठीक है, अगर इसको मैंने चखाऊंगी नमक मिर्चें अगर सही लगी तो ठीक, वरना और डालूंगी। ठीक है, अब मैं इसकी मिक्सिंग करती हूँ मिर्चों की। इसमें चल सही है, उन्होंने ना चख के उसमें दस रहा किन्नी मिर्चा तेन पसंद ने, उल्टे हाथ जा मैं तेन खुआ दा। सही, कट नमक घट लग रहा, नमक घट लग रहा, मिर्चा भी घट लग रही है। तेनू तो बस मिर्चा के नाल मैं की करा हूँ, किनिया घट लग रही, 1 टेबलस्पून पा लो और 2-3 पा लें। 2-3 टेबलस्पून मर्जी घट पा ले रहे, नहीं मैं पा लेनी। अच्छा, मैं ये एक बात बता दूँ आपको, मैं अगर इसमें 2 टेबलस्पून या 3 टेबलस्पून और पिसी हुई मिर्ची ऐड करती हूँ, अगर आपको तेज़ खानी है तो उतनी ही डालेगा जितनी मैं बता रही हूँ। 4 टेबलस्पून मैंने पहले डाली, 3 टेबलस्पून इसमें बाद में डालूंगी, अभी मैं इसने जो चखा है तो इसने बताया कि कम लग रही है, और नमक भी मैं 1 टीस्पून इसमें और ऐड कर देती हूँ। आपने अपने हिसाब से इस वक्त जब आप मिक्स कर रहे होते हैं ना, इस वक्त चखकर नमक मिर्च का टेस्ट, क्योंकि जब कबाब बन जाएंगे फ्रीज़र में रख देंगे
उसमें फिर कोई तब्दीली नहीं हो सकती। अभी चख लें कि नमक मिर्च आपको सही लग रहा है तो उस हिसाब से नमक मिर्च डालिएगा, हरी मिर्ची और नमक। अभी मैं थोड़ा सा और ऐड करती हूँ, मिर्ची हरी और नमक ऐड करती हूँ, तो फिर मैं आपको बताती हूँ। ये मैं फिर मिर्चें पीस कर लेकर आई हूँ, 3 टेबल स्पून, ठीक है। नमक भी मैं आप देख आपको नज़र आ रहा होगा, 1/2 टीस्पून मैंने डाला है इसका। क्या ये तो और तेज़ नमक खाएगी, मिर्चें खाएगी, मैं तो अब नहीं पूछूंगी इससे बस सही है, बहुत हो गई मिर्चा इसी लहर खाना है। अच्छा, हम इसको ना मिक्स करके अच्छी तरह इसी, ये देखिए, ये आप खुद देख लीजिए, मैं दबा रही हूँ ना, कैसी बर्निंग आई है। तो अभी सुबह भी मुझे अम्मी पूछ रही थी कि तुम्हारी जो है ये कबाब इतने मतलब ड्राई कैसे हो जाते हैं, पानी खुश्क हो जाता है। मैंने कहा मैं चने की दाल एंड में डाल, थोड़ा जब गल जाता है कीमा थोड़ा बहुत 15-20 मिनट के लिए डालती हूँ, और वो उसी वक्त धो के उसी वक्त डालती हूँ। मम्मी कह रही अच्छा, तो इस बात से आप अंदाज़ा लगा लें कि कितने जो राज होते हैं ना वो नेट पे कोई भी नहीं बताता। अल्हम्दुलिल्लाह से मेरी जितनी भी आप रेसिपी उठा के देख लें उसमें कोई ना कोई बारीकी ज़रूर होगी। अगर कभी मैंने बता दी हो तो वो अलग बात है, और अगर कभी मैंने नहीं बताई तो वो रेसिपी में आपको नज़र आएगी, ठीक है। ये सारी चीज़ें मैंने मिक्स कर दी। अब हम ये जो आप देख रहे हैं इसमें, इससे मैंने गोलगप्पे भी बनाए थे और इससे मैं इंशाल्लाह कबाब भी बनाऊंगी। आपको मैं बता देती तरीका है। ये देखिए कबाब कैसे बनाऊंगी, ये मैंने यहाँ रखा प्लेट में, आपको इतनी इजी तरीका बता रही हूँ ना। ये कितने का मिल जाता है, 45 रुपये का 50 रुपये का आपको मार्केट में मिल जाएगा, इतना ज़्यादा महंगा नहीं। ऊँचा नहीं हुआ, ऊँचा नहीं हुआ तो है, लेकिन मैंने दबावा ना जो सीधी प्लेट होनी चाहिए। एक मिनट फिर मैंने दसो कि थी दूसरी वाली कितनी, करके चेक कर ले, हो सकता हो जाए। अच्छा चेक कर, ऐसा मैं तुम दस रही ना कि यह तरीका अस करने तो ये आसानी रहती, वरना हाथ में पता की जैसे कबाब नहीं बनते। अच्छा, एक जैसे सेम एक जैसे कबाब आपके तकरीबन तैयार हो जाएंगे। देखिए आपने इस तरह दबाना है, उसी के अंदर दबाना है आपने, ये हाथ से करने की, ये देखिए ये पुराना तरीका, ये पुराना तरीका, इस तरह करके इस तरह करके इस तरह करके, कभी छोटा कभी बड़ा कभी मोटा कभी पतला, सेम एक जैसा बनाने के लिए आपको ये देखें, ये कबाब है। आपको मैं इंशाल्लाह सारे कबाब जो है ना बना कर फिर मैं आती हूँ, फिर मैं 2-3 आपको फ्राई करके बताऊँगी, बाकी मैं फ्रीज़र में रख दूँगी, ठीक है। ये देखिए ये कबाब है, ठीक है। इसी तरह आपको पता चलता होगा कि मार्केट में या बाज़ार में जब कबाब होते हैं तो वो इसी तरह करते हैं कि वो सांचे में इस तरह डाल के दबा दबा के उसको तैयार करते हैं। अब मैं सारे इंशाल्लाह तैयार करके आपको बताती हूँ, ठीक है। ये देखिए हमने तमाम शामी कबाब तैयार कर लिए हैं। अब इसको आपने संभाल के फ्रीज़र में रख लें, या आप उसी वक्त अगर फैमिली है आपकी खाने के लिए तैयार बैठी हुई तो उसी वक्त फ्राई करके आपको उसको मतलब सर्व कर सकते हैं, या मेहमानों के आगे रख सकते हैं। लेकिन अगर आपने इनको काफ़ी दिन चलाना है, जैसे 15-20 दिन महीना, तो इसको फ्रीज़र में रख दें तो ये इतने अरसे तक ये चल जाएंगे, क्योंकि ये तो पक चुके हैं, सिर्फ इनको फ्राई करना है। अब मैं आपको एक तो जो है ना 1 या 2 या 3 तकरीबन तो फ्राई करके बताती हूँ, जिसके लिए मैंने मैदा लिया 2 टेबल स्पून, उसमें पानी डाल के इसका थोड़ा हल्का सा ना ऐसा पेस्ट बना लिया है, तो मैं इसमें डिप करके फ्राई करूँगी। आप चाहें तो अंडे में डिप करके फ्राई कर लें, आपकी मर्ज़ी। आप अंडा खाना पसंद करते हैं तो अंडे में डिप कर लें, तो मैं जो है ना आज आपको दूसरे तरीके का बता रही हूँ कि इसको मैंने मैदे के साथ डिप करके फ्राई करूँगी, और क्रिस्पी लगेंगे। तो ये क्रिस्पी कबाब ऊपर से क्रिस्पी, आगे नीचे से क्रिस्पी होंगे, तो फिर ज़्यादा टेस्टी और ज़्यादा मज़े के लगेंगे इंशाल्लाह। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, करते हैं फिर शुरू। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, ऑयल डालते हैं, तकरीबन 2-3 टेबल स्पून हम ऑयल डालेंगे। इसको इस तरह करके ना हर जगह पे ऑयल डालना है, मैंने सही लगे। चलो अब हम ये देखें, ये पेस्ट इसका क्या करते हैं, कबाब उठाते हैं, इसको इस तरह करते हैं, ये सारा इसका मैदा लगा के देखें, बहुत इंशाल्लाह ताला बहुत ही है क्रिस्पी और टेस्टी बनेंगे। ये देखिए इस तरह करके सारा इसको, अंडा लगाने से ये होता है कि अंडा जो है ना वो आप अगर लगाना चाहें तो मैं आपको एक टिप बता दूं कि अंडा फिर आप सफ़ेदी यूज़ करिएगा, उसकी जर्दी मत यूज़ करिएगा, सही तरह। अच्छा, उसकी जर्दी मत यूज़ कीजिएगा, जर्दी से ये होता है कि वो जैसे ही आप कबाब डालते हो तो वो फैल जाता है, जैसे आपने वो बनाया आमलेट बनाया तुम लग गया सही, तो हमें वो चीज़ नहीं चाहिए। हमें चाहिए कि हमने सिर्फ उसके उसके वो करना है कि उतने का उतने ही वो कबाब जो है ना कवर करे, ये ना हो कि हमने कबाब डाला और साथ में ना वो
उसका जो है वो बन गया। बिस्मिल्लाह रहमान रहीम, थोड़ा सा इसको निचोड़ लें। बिस्मिल्लाह, ये ठीक है। इस तरह करके हम एक एक करके फ्राई करते हैं। तीन में आपको फ्राई करके बता देती हूँ। ये देखिए, मैंने कबाब जो आपको फ्राई करने का बताया था ये मैं फ्राई हो गया। अब हम इसको प्लेट में निकालते हैं। तो एक मिनट पीछे कितने, ये देखिए मैंने फ्राई करके आपको एक बताया है। मेरा मूड था कि मैं आपको तीन जो है ना फ्राई करके बताऊं, लेकिन ये कि रात को मुझे दावत में ये सारे फ्राई करने हैं। सिर्फ आपको तरीका बताने के लिए कि आप चाहे तो अंडे को फेंट कर उसके जो है ना उससे डिप करके आप फ्राई कर सकते हैं, या मैदे को हल्का सा आपने पानी डालकर पेस्ट बना लें उससे फ्राई कर सकते हैं। तो एक मैंने आपको तरीका बताया फ्राई करने का कि ये देखें ये तरीका है, इतना क्रिस्पी होना चाहिए। ठीक है, आप कच्चे भी देख सकते हैं उनकी किस तरह की शक्ल है, और फ्राई करने वाला भी देख सकते हैं कि फ्राई की किस तरह की शक्ल हुई है। ठीक है, अब मुझे आपने ज़रूर ये रेसिपी को आपने फॉलो करना है, बनाना है, और मुझे दुआ में ज़रूर याद रखना है। और मेरे जो है ना चैनल को आप प्लीज़ सब्सक्राइब कर लें। सब्सक्राइब करने से आपको ये होगा कि आपको न्यू से न्यू रेसिपीज़ की जो है वो अपडेट्स मिल जाएंगी, और आपको नोटिफिकेशन के जरिए आपको पता चल जाएगा कि न्यू न्यू रेसिपीज़ आपको ढूंढनी नहीं पड़ेंगी। ठीक है, आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें, तो जिसके लिए आपको इतना मतलब कोई मुश्किल नहीं है सब्सक्राइब करना। आपने सब्सक्राइब का बटन दबाना है और वो घंटी का बटन दबाना है जिससे आपको नोटिफिकेशन मिल जाएगा। ठीक है, बहुत बहुत थैंक्स, आपने मेरी वीडियो को पसंद करते हैं और देखते हैं। और हुण मैं पंजाबी च दसा कि मैं 1 किलो ऊंट का गोश्त लिया सी ना, ते उहदे विच मैं 200 ग्राम चने की दाल नूं मैं बाद चो धो के पाई सी आखरी चो, ते मैं तुहानूं दस्सिया सी ना तरीका कि मैं किस तरह पाई सी। ठीक है, 1 किलो कीमे दे विच मैं पाए सन 5 वड्डियां इलायचियां ते 1 टीस्पून जिन्ना कालियां मिर्चां, तो लाल मिर्चा पा के ते गरम मसाला 1 टीस्पून ते 1 टेबलस्पून ना सुक्का धनिया जीरा पिसा हुआ पा के ते पकना धरता सी पानी पा के, और 15-20 मिनट बाद कीमे दे बाद ना मैं चने की दाल भिओ के धो के ना नाल ही पाती। तो उस तो बाद 15-20 मिनट बाद देखा तो वह पानी सारा खुश्क होया दा सी, ते थोड़ा सारा नमक पा के अपने टेस्ट के हिसाब से रख लिया। आखिरी चो हरिया मिर्चा पीसिया हुई मिक्स करके ना अपने टेस्ट के हिसाब से हरिया मिर्चा नमक दोबारा पा सकते हो, तो कबाब बनाओ तो सांचे दे नाल बना के ना अपना एक जैसे तुहाडे कोल बन जाएंगे, तो बना के तो फ्रीजर च रख लो, तो जो कोई मेहमान है उदो फ्राई करके खाओ या उस वेले फ्राई करके खाओ। तो इंजॉय करो, तो मैं दोनों जरूर याद रखना। ओके, अल्लाह हाफिज़।